दोस्तों, मैं हूँ टीशा। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल टीशा द आर्ट्स। आज मैं ऑयल पेस्टल से बोट बनाने जा रही हूँ। आई होप यू विल लाइक दिस वीडियो। लेट्स स्टार्ट।
आप नीचे कमेंट बॉक्स में बताइएगा और लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स को भी शेयर कीजिएगा। बाय बाय, थैंक यू, धन्यवाद।